बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वीवर। आज मेरे पास एक जूसर मशीन आया है जिसका ये गरारी ख़राब है। तो इसकी कैसे इसका गेयर चेंज करते हैं। चेंज करना बहुत ही आसान है। शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको निकाल लें आप। इसके 4 स्क्रू होते हैं। ऑलमोस्ट खुल गए। तो वीवर है, आप एक ग्लास ले लेना, इसको इस तरह पकड़ के इस तरह बाहर आ जाएगा। अभी इसकी सबसे पहले आपने एडजस्टमेंट करनी है, अपनी जगह पे इसको बिठा दें। सेम इसी तरह आपने इसके देख रहे हैं दांत टूट गए हैं। मैंने मार्केट से नया लिया है। इसकी मजदूरी वैसे लेते हैं 350-400 और ये 160 रुपये का मिलता है। ये आपने देख लिया, अपनी जगह ग्रिप में आ गया। तो वीवर आप देख सकते हैं ये मैंने ऑलमोस्ट बंद कर दिया है और इसका भी मैं आपको चला के दिखाता हूँ। तो इसको चेंज करना आप घर में आराम से चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।